प्रस्तुत है आपके सामने कर्णखंड काव्य का चतुर्थ सर्ग श्री कृष्ण और कर्ण। न्याय मांगते थे पांडव, कौरव पत्थर देते थे। दोनों दल विपरीत दिशा में नौका निज खेते थे। एक ओर कामना शांति की छाया में चलने की, चाह दूसरी ओर युद्ध की लपटों में जलने की। एक ओर कामना की कुल का नाश न हो सब फूले, चाह दूसरी ओर लगा दे चारों ओर बबूले। यत्न हुए बेकार लगी हो नेरण की तैयारी, हुए युधिष्ठिर बिकल लिए प्राणों में पीड़ा भारी। कहा कृष्ण से दया सिंधु तुम संधि दूत बन जाओ, कौरव पांडव कुल को अब मिटने से हाय बचाओ। दुर्दिन की घिर रही घटाएं केशव जल्दी जाओ, शांति स्थापना करो नाश का ध्वंसक कनल बुझाओ। बनकर दूत संधि का ले संदेश शांति का पावन, कुटिल कौरवों के सन्मुख पहुंचे के सोमन भावन। तर्क किए बहुयत्न किए फल हुआ किंतु दुखदाई, साक्षी है इतिहास न रेखा विधि की गई मिटाई। युद्ध चाहिए युद्ध न कोई और दूसरा चारा, बार बार दुर्योधन ने बस यही लगाया नारा। लौटे जब श्री कृष्ण कर्ण को कर संकेत बुलाया, आदर और प्रेम से अपने रथ पर उन्हें बिठाया। मंथर गति से रस चलता था लय भर तरुमर मन में, हाथ कर्ण का था केशव के कंज सुकोमल कर में। पहुंचे जब कुछ दूर कृष्ण ने कहा कर्ण से भाई, सोचो दुनिया किधर जा रही किसने आग लगाई। दुर्योधन का साथ न दो वह रणोन्मत्त पागल है, द्वेष दंभ से भरा हुआ अति कुटिल और चंचल है। यद्यपि नहीं पिता के ऐसा वहां आंखों का अंधा, पर मन की आंखें फूटी प्री उसे पाप का धंधा। धर्म प्री धृत धर्म धुरी को तुम धारण करते हो, धीर धनुर्धर धर्म भाव तुम भवर में भरते हो। फिर क्यों आई गंवाते इतनी सा दुराचारी के, सर्वश्रेष्ठ क्यों पुष्पन बनते पांडव फुलवारी के। तुम कुंती के ज्येष्ठ पुत्र हो सिंहासन अधिकारी, चाहो तो चरणों में लोटे रिद्धि सिद्धियां सारी। चलो तुम्हें सम्राट बनाऊं अखिल विश्व का पल में, जिससे यश विस्तार तुम्हारा हो पृथ्वी मंडल में। युद्ध भयंकर पागलपन है द्योतक दानवता का, महाक्रूर परिहास मनुष्य संस्कृत का मानवता का। ऐसे पाप प्रचारिक कार्य में तुम हो रहे सहायक, यह अनुचित है हे महान ज्ञानी पांडव कुलनायक। रोको इस विध्वंस यज्ञ को अपने को पहचानो, चलो इसी रथ पर मत उतरो मेरी बातें मानो। बहने लगी कर्ण की आंखों से विरल जलधारा, कहा कृष्ण मैं धन्य हो गया पाकर स्नेह तुम्हारा। ऐसी कृपा दया इतनी यह करुणा यह अपनापन, कैसे हाय संभाल सकेगा मेरा मन मधुसूदन। कैसे बात तुम्हारी मानू कुछ न समझ में पाता हूँ, देख रहा हूँ मार्ग एक ही जिस पर मैं जाता हूँ। अन्य दूसरी राह नहीं है यही बड़ी लाचारी, संभव हो तो मुझे क्षमा कर देना हे गिरधारी। मैं कुंती का पुत्र कही तुमने यह बात निराली, पर यह मृद ममता जननी ने क्यों उस समय छिपा ली। कृपाचार्य ने स्वाभिमान जब नीचा मुझे दिखाया, भरी सभा में मैं उस दिन जब गया हाय ठुकराया। योनुपेक्षित होता मैं यो भाग्य मेरा सोता, स्नेहमयी जननी ने यदि रंचक भी चाहा होता। घृणा अनादर तिरस्क्रिया यह मेरी करुण कहानी, देखो सुनो कृष्ण क्या कहता इन आंखों का पानी। आज पुत्र हूँ मैं अधिरथ का राधा मेरी माता, सूत पुत्र राधे नाम से सदा पुकारा जाता। कैसे इनका साथ छोड़कर पांडव कुल में जाऊं, कैसे क्रूर बनूं इनकी दुनिया में आग लगाऊं। फिर क्यों अवसर दूं लोगों को तिरस्कार करने का, कर्ण नीच का यर कृतघ्न है यह प्रहार करने का। राजपाट की चाह नहीं है चाहन अपयश पाऊं, जिस पथ पर चलता हूँ उस पर आगे बढ़ता जाऊं। बहुत देर हो गई जनार्दन अब न बुझेगी ज्वाला, अब तो होगा वही की जो निश्चित है होने वाला। अब तो होगा वही की जो तूने करने को ठाना, कुंती कृपा कर्ण या अर्जुन यह तो एक बहाना। तब बोले श्री कृष्ण कर्ण तुम सचमुच बड़े अभागे, मैंने यत्न किया इच्छा थी भाग्य तुम्हारा जागे। अहंकार से तुम मेरा प्रस्ताव आज ठुकराते, किंतु जान लो तुम अपने मिथ्या बल पर इतराते। रणलिप्सा नल से व्याकुल तुम जलते और सुलगते, झूठे आदर्शों के द्वारा नित अपने को ठगते। युद्ध ठानते हो तो ठानो पर इतना निश्चित है, अर्जुन की गांडीव भीम की गदा इन्हीं की जय है। कर्ण तनिक गंभीर हो गए उसी लहर में बोले, जैसे कुछ कहने को तेजस्वी हिमाद्रि मुख खोले। विजयी होंगे भीमार्जुन यह सच है यह निश्चय है, जिसके कृष्ण सहायक हो सर्वदा उसी की जय है। पर माधव मत कहो कि अर्जुन उद्भट है दुर्दम है, महावीर है महाबली है वीरों में उत्तम है। घेरे रहती है अर्जुन को छाया सदा तुम्हारी,
पार्थ अन्यथा वीरों की दुनिया का एक भिखारी। जाकर कह दो इंद्र तनय से कर्ण आज दुर्बल है, जिससे सबसे डरे हुए वह अपना कवच कुंडल है। किंतु खड़ा है वीर व्रती का प्रण चट्टान सरीखा, खड़ा आत्मबल और शौर्य दीपित दिन मान सरीखा। वासुदेव जाकर कह दो मैं वह निर्भय बलिदानी, अपमानों से लिखी गई जिसकी लघु जन्म कहानी। पर मत कहना धर्मराज से कि मैं उन्हीं का भाई, केशव सच कहता हूँ इसका फल होगा दुखदाई। सुनते ही वे रो देंगे सब छोड़ यहाँ आएंगे, सिर पटकेंगे सिसक सिसक कर आतुर सा पछताएंगे। मैं कृतज्ञ हूँ दुर्योधन के उपकारों से हारा, राजपाट उसके चरणों में चुप धर दूंगा सारा। प्रभु पड़ेगा पुनः पांडवों को बनना वनवासी, क्योंकि नीच दुर्योधन है अति कपटी और विलासी। धर्मराज सम्राट अमर हो यही कामना मेरी, हो उनकी यश वृद्धि आपसे यही याचना मेरी। कर्ण रुके उनकी आंखों से निकली आंसू-धार, मुंह कड़ों को करुणा को किसने किस लिए पुकारा। फिर बोले हे मुकुंद भावी भवितव्य प्रबल है, लिखा तुम्हारा होगा ही मेरा विश्वास सटल है। विफल प्रयत्न हुए तुम माधव यह तो एक तमाशा, भ्रमित वही होंगे न जानते जो कि तुम्हारी भाषा। बढ़ी चली आ रही वेग से रणचंडी की छाया, देख रहा हूं मैं भविष्य की लाल लहू से काया। देख रहा हूं महामृत्यु रणभेरी बजा रही है, देख रहा हूं विभीषिका रण शैया सजा रही है। पी पी कर सुकुमार तुम्हारी मधुर हंसी का आसव, बहुत देर से मुझे बुलाते तीर पार्थ के माधव। प्रतिपल उसी ओर बढ़ता जा सुन ललकार मरण का, स्नेह तोड़ता जाता हूं मैं धरती के कड़कड़ का। दुख एक ही बहुत दिनों से हृदय पालता मेरा, एक ग्लानि का सूल निमिष पल हृदय सालता मेरा। लांछित पीड़ित हुई हाय मेरे द्वारा पांचाली, अपमानित की है मैंने उसके सुहाग की लाली। धिक कृतज्ञता को जिसने ऐसा दुष्कर्म कराया, प्रायश्चित करूंगा केशव छोड़ नीच यह काया।